यास्मीन कुकिंग को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक करके और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी कोई भी लेटेस्ट वीडियो आपसे मिस ना हो। जी, आज मैं बना रही हूँ मटन तवा फ्राई चॉप्स। अगर आपको इसकी रेसिपी इंग्लिश में चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप मेरा फेसबुक पेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है इन्हें लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए ये बनाते हैं मटन तवा फ्राई चॉप्स। मटन की जो चॉप्स है मैंने ले ली और उसको मैं थोड़ा सा फ्लैट कर रही हूँ। कोई भी मीट हैमर ले लें या किसी हैमर के साथ भी आप इसको इस तरह फ्लैट कर लें थोड़ा सा। इससे ये जो थोड़ी सी पतली हो जाएंगी और गलने में बहुत आसानी होगी। ये देखिए मैंने काफ़ी सारी करके रख ली है। जी, मटन की चॉप्स ले ली। अगर आप चाहें तो आप लैम की भी ले सकते हैं। इसके साथ लेमन जूस ले लिया। मैं ये बोतल वाला इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो फ्रेश भी ले लें। यहाँ ज़ीरा पाउडर, सूखा धनिया पाउडर, इसके साथ मीट टेंडराइज़र, गरम मसाला, सुरख मिर्च, हल्दी, अदरक लहसुन, नमक, ये चाहिए होंगी चीज़ें मैरिनेट करने के लिए। जी, अभी जो मटन की चॉप्स हैं उनके अंदर आप लेमन जूस ऐड करें। सारे मसाले ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद आपने इसको मैरिनेट होने के लिए रखना है। जी, अभी मैंने मटन चॉप्स को मैरिनेट कर दिया। अब इसको रखेंगे तकरीबन 4 से 5 घंटे के लिए फ्रिज के अंदर। जी, अभी हमने क्या किया कि तवा ले लिया और तवे के ऊपर थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है। ऐड करने के बाद आप जो मटन की चॉप्स हैं वो इस तरह रखें तवे के ऊपर। हल्की हीट पे आपने इसको ढक के पकाना है ताकि थोड़ा सा ये पानी रिलीज़ करें, क्योंकि इसके अंदर लेमन जूस है और वैसे भी गोश्त भी अपना पानी रिलीज़ करेगा। तो अभी सारी चॉप्स इसके अंदर रख के तो फिर इसको ढक के पकाऊंगी मैं 5 मिनट के लिए स्लो हीट पे। एक साइड से ये मटन चॉप्स अब पकी हैं और हल्का हल्का सा कलर आया, इनकी साइड चेंज कर लें। यहाँ आपको बताना चाहती हूँ कि सारे मसाले और चीज़ों की क्वांटिटी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी, तो वहाँ आप देख लीजिएगा। अभी देख लें इन दोनों साइडों से हल्का हल्का सा कलर आ गया। अब आप इसको ढक्कन दे के तकरीबन आप 10 मिनट के लिए इसको पकाएं स्लो हीट के ऊपर। वैसे भी इसके अंदर मीट टेंडराइज़र हमने ऐड किया था तो इनको पकने में देर नहीं लगेगी। तो जब ये गल जाए तो आप इनको उतार लें, अलग प्लेट में ठंडा होने दें। जी, अभी हमने कोटिंग करनी है और कोटिंग के लिए सब्ज़ धनिया ले लिया और इसके अंदर अंडे ऐड कर लें। साथ ही हमें चाहिए होंगे तिल और साथ हमें चाहिए होगा इसके प्लेन फ्लावर मैदा कोटिंग करने के लिए। तो सबसे पहले क्या कर रही हूँ मैं कि अंडे भी इसके अंदर ऐड कर दिए और तिल भी ऐड कर लें। हल्का सा चुटकी भर आपने इसके अंदर नमक ऐड करना है, ज़्यादा नमक ऐड मत कीजिएगा। तो इसको फिर अच्छे से मिक्स कर लें। फिर अभी इसके बाद हम कोटिंग करेंगे इसकी। तो यहाँ आपको बताना चाहूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा, वहाँ डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी में आपको मटन चॉप्स और अलग अलग तरीके से रोस्ट किया हुआ गोश्त की सबकी रेसिपी आपको मिल जाएंगी। तो आप अपनी मर्ज़ी से वहाँ चेक कर सकते हैं, जो आपको अच्छी लगी आप वो रेसिपी ट्राई कर लें। ये रहा कोटिंग का सारा सामान। अंडे जो हमने मिक्स किए थे वो, मैदा और ये मटन की चॉप्स। सबसे पहले हम इसको मैदे में ऐड करेंगे। मैदे में ऐड करने के बाद इसको थोड़ा सा इस तरह मिक्स कर लें और फिर इसके ऊपर ये अंडा जो बैटर हमने बनाया था ये लगाएं। इस तरह करके तो सारी आपने चॉप्स को लगा लेना है और फिर हम तवे के ऊपर इनको फ्राई कर लेंगे। तो नमक इसके अंदर जो है और मिर्च मसाला अपने टेस्ट के मुताबिक आप ऐड कर लें, कम ज़्यादा ये आपकी मर्ज़ी के ऊपर है। जी, अभी तवा मैंने रखा, उसके ऊपर ऑयल ऐड किया थोड़ा सा। तो अब ये जो कोटिंग की हुई चॉप्स है ये हम तवे के ऊपर रखेंगे। हीट आपने इसकी बिल्कुल ही स्लो रखनी है, ज़्यादा हमने अंडे को जलाना नहीं। स्लो हीट पे रख के हम इसको पकाएंगे। थोड़ा सा कलर अंडे के ऊपर आ जाएगा तो हम इसको पलट लेंगे। मटन चॉप्स एक साइड से हल्की सी गोल्डन होना शुरू हो गई। अब हम इनकी साइड चेंज कर लेंगे। इतना ही हमने इनको पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, क्योंकि अंडा जिस चीज़ को लगाओ वो चीज़ बहुत जल्दी जल जाती है। तो स्लो हीट पर रख के मैं दूसरी साइड से भी इसको इसी तरह हल्का सा गोल्डन कर लूँगी और फिर इनको उतार के आपको इनका फाइनल लुक दिखाऊँगी।
जी, ये आप देख लें दोनों साइडों से बहुत प्यारा सा कलर आ गया है मटन चॉप्स के ऊपर। ये इसका लुक है। तो अभी मैं इन सबको तवे से हटा लूँगी और आपको सर्व करके दिखाती हूँ कि इसको सर्व कैसे करना है। जी, ये रहा इसका फाइनल लुक मटन चॉप्स का। इसको आप सैलेड के साथ सर्व करें और किसी भी सॉस के साथ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगेगी। मेरी इस वीडियो को और मेरे चैनल को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। उनको बताएं इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।